एक उनका पेच कर देना। और मैं कह रहा हूँ जो तो पावा बनाएगा ना सीमा तो अभी और नाली नाली भी बनी है। उससे जरा थोड़ा मुँह उठा भी बन रहा तो देखो कुछ समझ आ रहेगा फिर भी देख पानी बाजार से गुजरना है। और नहीं तो उसको मैं ज़्यादा मजा थोड़ा ध्यान रखिएगा। जी बैग में